शिमला में बारिश जमकर कहर बरसा रही है। जिला भर में बारिश के चलते हो रही भूस्खलन से खासा नुकसान हुआ है। राजधानी शिमला में रविवार सुबह एक बड़ा हादसा हो गया। आरटीओ ऑफिस के पास बने एक डारे के ऊपर भूस्खलन हो गया और उसमें रह रहे एक परिवार के 4 सदस्य मलबे में दब गए। हादसे में 3 लोगों की मौत हो गई है। मलबे के नीचे दबने से 2 लड़कियों की मौत हो गई है। लड़कियों के पिता हरिदास की हालत गंभीर बनी हुई है, जिन्हें आईजीएमसी में भर्ती करवाया गया है। इसके अलावा कुमारसाइन में भी एक मकान पर मलबा गिरने से 2 नेपाली लोगों की मौत हो गई, जबकि 5 की हालत गंभीर बताई जा रही है। वही ठियोग में नाला पार करते हुए 2 नेपाली महिलाएं नाले में गिर गई है। एक महिला का शव बरामद कर लिया गया है, जबकि एक की तलाश की जा रही है। बारिश से शिमला जिले में भारी नुकसान हुआ है। जगह जगह पेड़ गिरे हैं और भूस्खलन हुआ है। शिमला के उपायुक्त अमित कश्यप ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि शिमला में भारी बारिश हुई है, जिससे काफी नुकसान हुआ है। आरटीओ के पास डारे पर मलबा गिरने से 3 की मौत हुई है, जबकि ऊपरी शिमला में भी काफी नुकसान हुआ है। शिमला शहर की अगर जहाँ तक बात करें तो यहाँ पर जो है पेड़ बहुत गिरे हैं, बहुत सारे जो है इसमें लैंडस्लाइड्स हुए हैं। जो सबसे पहला लैंडस्लाइड जो जिसकी रिपोर्ट हमारे को आई थी वो थी आरटीओ ऑफिस जो है जहाँ ट्रांसपोर्ट का डायरेक्टरेट है, उसके ऊपर मलबा जो था वो आया और एक घर के अंदर घुस गया। उसमें जो है 4 लोग थे एक परिवार के, जो उसमें हमारे को रिपोर्ट है कि अभी तक जो है 2 जो हॉस्पिटल महिलाएं लेके गए थे उनकी जो है मृत्यु हो चुकी है, और एक और जो उसमें जिसको हम लेडी थी वहाँ पे जिनको हम रेस्क्यू करने का प्रयास कर रहे थे, अभी जो समाचार प्राप्त हुआ है कि उनकी भी जो है उसमें डेथ हो चुकी है। रोडू में बादल फटने की सूचना है और चौपाल में भी नदी में बाढ़ आने से कई लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया गया है और प्रशासन इस स्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अभी जो एक समाचार प्राप्त हुआ कि जो उत्तराखंड साइड पे कुड्डू बैरियर जो हमारा रोडू सब डिवीजन में उस साइड पे जो है एक क्लाउड बस्ट हुआ है, और वहाँ पर जो उत्तराखंड साइड है वहाँ पर थोड़ा सा नुकसान की जो है हमारे को रिपोर्ट आ रही है। मेरे अभी जो है डीएम उत्तरकाशी से भी बात हुई और डीएम देहरादून से कि उनका एरिया जो है उनके हेडक्वार्टर से बहुत दूर है, तो वहाँ भी जो है हम थोड़ी सी उनकी जो है मदद की जो है टीम्स वहाँ पर भेज रहे हैं। जो शोगी के पास एक बड़ा जो लैंड स्लाइड हुआ था और 2-3 वहाँ पे पेड़ आ गए थे, उसको भी नेशनल हाईवे को हमने जो है रिस्टोर कर दिया है। चौपाल सब डिवीज़न की अगर बात करें तो यहाँ पर जो नदी है उसमें बहुत सारा जो है जल स्तर जो बढ़ गया था और 30 से 40 जो है पेड़ वहाँ पर गिरे हैं। जो दरिया के साथ साथ जो हमारी जो हैबिटेशंस थी उनको हमने इवैक्यूएट कर दिया, वहाँ से खाली करा के उनको जो है जो नज़दीक कुछ धर्मशालाएँ और स्कूल हैं वहाँ पर जो है हमने कोई 101 बंदों को जो है शिफ्ट किया है। उसी प्रकार से जो पब्बर रिवर बेड है रोडू में, वहाँ पर भी जो है अभी इवैक्यूएशन चल रहा है, क्योंकि वहाँ भी जल स्तर जो है उसमें जो है काफ़ी इजाफा हुआ था। शिमला से अनीश चौहान की रिपोर्ट।